नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं स्टडी रूम प्रो चैनल। ये रहा तापारिया का हैंड टूल, जिसका मॉडल नंबर है 840 प्रिसीशन स्क्रू ड्राइवर से। ये मैंने फ्लिपकार्ट से लिया हूँ। प्राइस इसका मुझे 188, देखिए यहाँ पर लिखा है 188। तो आइए दोस्तों, इसको हम अनबॉक्सिंग करते हैं। ये रहा, देखिए तपरिया स्क्रू ड्राइवर सेट। प्राइस जो है 260 लिखा है। मैंने 188 पर फ्लिपकार्ट से लाया हूँ। आइए इसे खोलते हैं। यहाँ पर खुलने का देखिए तपरिया का लोगो भी है यहाँ पर। ये देखिए, इसमें एक स्क्रू ड्राइवर है। स्क्रू ड्राइवर कम टेस्टर की भी काम करेगा। बढ़िया क्वालिटी है। इसके साथ ये एक आप से लॉन्ग करना चाहता है तो लॉन्ग भी कर सकता है। देखिए हो गया। अब इसके बाद इससे मिला हमको एक ऐसे स्क्रू ड्राइवर। देखिए बहुत ही लॉन्ग हो गया। आप चाहे तो इससे छटा भी कर सकता है। ये भी हो गया एक स्क्रू ड्राइवर। एक हमको मिला है ऐसा फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर। कैसे मिला स्क्रू ड्राइवर। देखिए कैसा देखिए, और एक होल करने वाला। क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है। तापारिया का है। बीट जो दिया है 5 बीट और एक्स्ट्रा लॉन्ग बीट। देखिए मॉडल नंबर है 840। आप फ्लिपकार्ट से ये बाय कर सकता है। अगर इस वीडियो को आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों। गुड नाइट।